हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरी एक नई वीडियो में। तो आज की वीडियो की शुरुआत मैं सुबह कर रहा हूँ। तो सोचा मैं मॉर्निंग वॉक पे जा रहा हूँ आज, तो सोचा कि आपको भी नया व्यू दिखाते हैं, सुबह की सैर दिखाते ज़रा कैसा है यहाँ का व्यू। तो आपको दिखाते हैं यहाँ की जगह कैसी है, यहाँ का सुबह का वातावरण कैसा है, जंगल कैसे है और पेड़ पौधे कैसे हैं यहाँ के। तो चलो शुरू करते हैं। तो ये दोस्तों कुछ इस तरह का यहाँ पे जंगल। हिमाचल में जहाँ भी आप जितनी भी हाइट में जाएंगे, तो नॉर्थ इंडिया में भी शायद, तो आपको मैक्सिमम बान और देवदार के जंगल मिलेगा। इधर देवदार तो नहीं है, पर बान का जंगल मैक्सिमम मिलता है देखने को। बहुत अच्छा भी होता, बहुत ठंडी हवा भी सुबह सुबह, बहुत फ्रेश मौसम है। तो यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह दिखता है। और इसमें कई प्रकार की झाड़ियाँ होती है कांटेदार, लेकिन इसमें फल सारे खाने वाले लगते हैं। जैसे यहाँ पे ये कांटेदार झाड़ी है, इसका नाम नहीं पता क्या, शायद इसमें फल भी लगे हुए अभी भी बचे हुए थोड़े थोड़े से। जैसे ये यहाँ पे अच्छू इस तरह से बहुत सारे लगते, लेकिन अब इसका सीजन खत्म हो गया है। तो जो यहाँ की जगह बहुत ही सुंदर है, मनमोहक है देखने के लिए। तो ये है यहाँ का जंगल, बहुत प्यारा है, बहुत फ्रेश हवा है, बहुत छोटा छोटा है नया जो जंगल है वो ग्रो कर रहा है। देखो बहुत छोटे छोटे पौधे, इतना पुराना जंगल नहीं है अभी, नो ग्रो कर रहा, पुराने है लेकिन वो शायद लगभग खत्म हो चुके हैं। जो पुराने थे बहुत कम बचे हुए, जो भी है कोई पुराने। ये इधर लोगों के मकान हैं। इस जगह का नाम नहीं पता क्या है, मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ का नाम क्या है, शायद चंदेश है, चंदेश। ये लोगों ने नीचे खेतों में सीजन लगा रखे, टमाटर का सीजन शुरू हो गया है। देखो तो यहाँ की कुछ इस तरह से हरियाली दिखती है। बहुत प्यारी जगह है यहाँ की, बहुत ही ज़्यादा फ्रेश सा हो जाता। अगर सुबह जल्दी उठे ना तो पूरा दिन और बढ़िया सा रहता, पर नींद पूरी होनी चाहिए सुबह। अगर नींद पूरी ना हुई तो फिर चाहे जैसे मर्जी आप जितने मर्जी जल्दी उठो, फिर तो पूरा आलस रहता है। लेकिन नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है अच्छी सेहत के लिए। तो ये जो सामने दिख रहा बहुत पार्क हो, धार दिख रही पार्क, ये है राजगढ़। बाकी मुझे नहीं पता यहाँ से कौन सी जगह दिखती है। ये रही चुरवाधार साइड पार्क को। तो ये सनलाइट पड़ रही कैमरे में थोड़ी। बहुत प्यारा व्यू है यहाँ का।